एक रंग-बिरंगे जंगल में, जहां चमकीले पेड़, विशाल मशरूम और खुशहाल जानवर रहते थे, गुग्गू बंदर एक चट्टान पर खड़ा था। उसने लाल टोपी और पीली शर्ट पहन रखी थी। उसकी आंखों में शरारत चमक रही थी जब उसने दूर चमकती हुई गुफा की ओर इशारा किया। उस गुफा में एक सुनहरा केला छुपा है, वह जोर से बोला। मीना खरगोश, जिसने सफेद फ्रॉक पहन रखी थी, जिज्ञासा से सिर झुकाकर सुन रही थी, जबकि मोटा हाथी बोबो अपने नारंगी मफलर में ध्यान से सुन रहा था। टीको, समझदार कौआ, जिसने गोल चश्मा पहन रखा था, एक पेड़ की डाल पर बैठा था और अविश्वास में आंखें घुमा रहा था। गुग्गू मुस्कराया, एक भौं ऊपर उठाई और एक पुराना नक्शा हवा में लहराया। सभी जानवर उत्साहित होकर गुग्गू के पीछे पीछे उस रहस्यमयी चमचमाती गुफा की ओर चल दिए, जो बेलों और चमकते मशरूम से ढकी हुई थी। गुग्गू आत्मविश्वास से आगे बढ़ रहा था, जबकि मीना धीरे धीरे चल रही थी और चिंता से अपने लंबे कानों को पकड़ रही थी। बोबो बड़ी सावधानी से पत्थरीले रास्ते पर चल रहा था, लेकिन अचानक फिसल गया और जोर से बोला, उफ़। टीको अपने बैग के साथ ऊपर उड़ रहा था, सब कुछ ध्यान से देखता हुआ। गुफा के अंदर दीवारें जादुई चमक से भरी हुई थीं, लेकिन वादा किया गया सुनहरा केला कहीं नहीं था। जब सभी जानवर वापस मुड़ने लगे, बोबो दो विशाल चट्टानों के बीच में फंस गया। मीना डर के मारे अपने गाल पकड़कर चिल्ला उठी। गुग्गू की आंखें फटी की फटी रह गईं और उसने सिर पकड़ लिया। टीको ऊपर उड़ता हुआ चिल्ला रहा था, गुस्से से पंख फड़फड़ाते हुए। बाद में गुफा के बाहर का माहौल शांत और भारी था। गुग्गू एक चट्टान पर अकेला बैठा था, सिर झुकाए पछतावे में डूबा हुआ। बोबो अभी भी थोड़ा घबराया हुआ था और उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे, जिसे मीना धीरे से दिलासा दे रही थी। टीको पास में खड़ा था, पंखों को क्रॉस करके, स्पष्ट रूप से नाराज। एक लंबे मौन के बाद गुग्गू धीरे धीरे खड़ा हुआ, हाथ उठाया और सच स्वीकार कर लिया। उसकी आवाज शर्म और पश्चात्ताप से कांप रही थी। जैसे ही सूरज ढलने लगा और जंगल में सुनहरी रोशनी फैल गई, कुछ बहुत खूबसूरत हुआ। सभी जानवर एक गोल घेरे में इकट्ठा हो गए। गुग्गू ने बोबो को जोर से गले लगाया, उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। मीना ने अपनी आंखें पोंछी और हल्की सी मुस्कान दी। यहाँ तक कि टीको ने भी हल्का सा मुस्कराया और प्यार से गुग्गू के सिर पर थपकी दी। उनके पीछे एक लकड़ी का साइन बोर्ड था, जिस पर लिखा था, सच्ची बात जंगल की शान। कहानी की सीख, झूठ कभी छुपा नहीं रहता, लेकिन माफी और सच दोस्ती को और गहरा बना देते हैं।